अभी तक यूएन में हमारे मुस्तकिल मंदूब ने एक बात नहीं की। चाइना के अंदर हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब जो था, सेक्रेटरी जनरल जो हैं यूनाइटेड नेशन, उनके साथ घूमते फिरते रहे, वहाँ पे कोई बात नहीं की गई। इंटरनेशनल लेवल पे लोगों को और मुल्कों को एंगेज करने के लिए कोई डिप्लोमेटिक इनिशिएटिव आज तक इस्लामाबाद में नहीं लिया गया। हत्ता कि इंटरनेशनल मीडिया का एक भी विज़िट नहीं कराया गया। वो जो फ़न विज़िट्स हो रहे हैं या वीडियो विज़िट्स हो रहे हैं या वो जो बिल्कुल एक टिकटॉक विज़िट्स हो रहे हैं, उनके अलावा रियल एट्रॉसिटी जो एक लोगों की मिजरी है वो दिखाने के लिए हम कुछ नहीं करें।